हेलो हाय फ्रेंड्स, ये देखो मुझे 1 रुपए में घड़ी पड़ा है और घड़ी देखो कैसा निकला है, टूटा हुआ। तो गौर ध्यान से ये देखिए, 1 रुपए का घड़ी खराब निकला है, इसीलिए ध्यान से शॉपिंग करना है। ये मॉल 98 में मुझे ये 1 रुपए का पड़ा है, देख सकते हैं आप, मुझे 1 रुपए का पड़ा है। वैसे ये रिटर्न तो नहीं हो सकता है, फिर भी ये देखिए, रबड़ तो सही है पर ये देखो क्या है, कचरा है ये 1 रुपए का। सारा घट चलता तो भेज देते, टूटा हुआ भेज दिया, ना जुड़ता है ना कुछ होता है। वैसे आपका अगर मंगाना हो 1 रुपए मंगा लेना, आपकी किस्मत अच्छी भी आ सकती है, टूटी हुई भी आ सकती है।